छोटी सी चिड़िया ने अपनी जान बचाने के लिए पेड़ की एक डाल पर घोंसला बनाया। वह रोज घास फूस लाकर उसे पूरा कर रही थी। एक दिन तेज आंधी आई और उसका आधा घोंसला टूटकर गिर गया। चिड़िया रोने लगी। तभी एक बड़ी चिड़िया ने कहा, रोने से कुछ नहीं होगा, काम से सब ठीक होगा। छोटी चिड़िया ने हिम्मत की और अगले दिन पहले से भी ज्यादा मजबूत घोंसला बनाया। उसने आसपास की छोटी डालियाँ भी जोड़ दी ताकि अगली बार आंधी में भी घोंसला सलामत रहे। कुछ दिन बाद फिर आंधी आई, मगर इस बार घोंसला बिल्कुल सही रहा। चिड़िया की मेहनत और सब्र पर एक लाइक दो।